आजकल बहुत कमेंट आ रहे हैं कि नज़ला ज़ुकाम दिन ब दिन बढ़ी जा रहा है और मेडिसिन से भी फाका नहीं हो रहा। लोआरिश खाई है हमारी उन्होंने? उनके पास अवेलेबल नहीं ना होगी। तो नहीं अवेलेबल तो डाक में मंगवा लें। और शहद तो चलें अवेलेबल होना चाहिए, वो भी ना अवेलेबल हो तो डाक में मंगा सकते हैं हमारा। तो बाकी दादा जान ने खवास शहद में नुस्खा लिखा हुआ है हकीम अब्दुल्ला साहब ने। 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद जो है नीम गर्म पानी में डालें और इसको पी लें। दिन में 2-3 दफ़ा पिए तो इससे इंशाल्लाह अच्छा हो जाएगा। बाज़ औक़ात जहाँ दवाइयाँ भी काम नहीं कर रही होती वहाँ पे इस नुस्खे से जो है वो फ़ायदा हो जाता है। और आजकल इसका नुकसान भी कोई नहीं, आजकल तकरीबन हर बंदा इस्तेमाल कर सकता है।